لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين معزز ناظرین آئیں قرآن سمجھ کر پڑھنا سیکھیں کہ اس پروگرام میں آپ کا استقبال ہے میں ثناء اللہ صادق تیمی آئی پلس کے اس بے حد مفید پروگرام کے ساتھ آپ کے روبرو ہوں آئیے قرآن حکیم کی چند آیتوں پہ غور کرتے ہیں ان کے معانی اور مفاہیم پہ غور کرتے ہیں اور ان کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے اپنے آپ کو جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں سورۃ البقرہ کی چند آیتوں پہ ہم نے اس سے پہلے بھی گفتگو کی ہے آگے کی چند آیتوں کو اپنی بحث کا موضوع بناتے ہیں غور کرنے کا موضوع بناتے ہیں اور ان کے توسط سے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے لطف اندوز ہونے معنی و مفہوم کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اللہ فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون وإذا قیل لہم لا تفسدوا فی الارض قالوا انما نحن مصلحون الا انهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون واذا قيل لهم لا تفسدوا في الارض قالوا انما نحن مصلحون الا انهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون واذا قيل لهم امنوا كما امن الناس قالوا انؤمن كما امن السفهاء الا انهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون واذا لقوا الذين امنوا قالوا امنا واذا خلوا الى شياطينهم قالوا انا معكم انما نحن مستهزئون في قلوبهم مرض في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون فی قلوبہم ان کے دلوں میں ایک دم معروف ہے کئی مرتبہ آ چکا ہے فی بھی میں قلب کی جمع قلوب بھی مرضن مرض بیماری امراض ہماری زبان کا بول چال کا لفظ ہے فی قلوبہم مرضن ان کے دلوں میں بیماری تھی ہے مرض بیماری جمع امراض ہم سب بولتے ہیں مرض ہو گیا ہے مریض ہے اسی سے مریض ہے بیماری فی قلوبہم مرض ان کے دلوں میں مرض ہے بیماری ہے فزادہم اللہ تو زیادہ یزید زیادہ کرنا اسی سے ہے اردو میں بھی ہم لوگ بولتے ہیں زیادہ کر دیا زیادہ یزید زیادہ کرنا فزادہ تو زیادہ کر دیا ہم ان کو اللہ نے مرضن بیماری میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کی بیماری کو اور زیادہ کر دیا فزادہ تو زیادہ کر دیا ہم ان کو اللہ نے بیماری میں مرضن بیماری میں اللہ نے ان کی بیماری کو اور زیادہ کر دیا ان کے دلوں میں بیماری ہے مرض ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے مرض اور بیماری کو اور زیادہ کر دیا زیادہ یزید زیادہ کرنا فزادہم اللہ ہو تو اللہ نے زیادہ کر دیا مرضن ان کے مرض کو ان کی بیماری کو اللہ نے اور بڑھا دیا اور زیادہ کر دیا فزادہ ف تو زیادہ زیادہ کیا بڑھایا ہم ان کے اللہ اللہ نے مرضن بیماری اللہ نے ان کی بیماری کو اور بڑھا دیا ان کے مرض کو اللہ نے اور بڑھا دیا ولہم عذاب علیم اس سے پہلے ولہم عذاب عظیم تھا آپ دیکھیے ولہم عذاب علیم ہے ولہم عذاب اور ان کے لیے ہے عذاب علیم دردناک علیم دردناک عظیم بہت بڑا تھا یہاں پہ علیم ہو گیا علم ہم لوگ علم بولتے ہیں بہت زیادہ درد و علم ہے بہت زیادہ یہ جو الفاظ ہیں ہمارے قریب کے الفاظ ہیں درد و علم میں مبتلا ہے وہی علم ہے درد تکلیف ولہم عذاب علیم اسی سے علیم بنا بہت دردناک بہت زیادہ تکلیف دے دردناک ولہم عذاب علیم ان کے لیے دردناک عذاب ہے بیما اس کے بدلے بیما اس کے بدلے بی
یہاں پہ دیکھیے ایک اور معنی میں با کا استعمال ہو گیا, بے ماں اس چیز کے, اور ماں وہی موصولہ ہے, اس چیز کے بدلے کانو کانا اسی کی جمع کانو, جو وہ یکدبون جھوٹ بولتے تھے, کذبا یکدبو جھوٹ بولنا, اسی سے کذاب ہے, اسی سے کاذبون ہے, کاذبین ہے, اسی کے مقابلے میں صادقون صادقون یصدقون یصدقون یہ سب الفاظ آتے ہیں. بما کانو یکدبون جو وہ جھوٹ بولتے تھے اس کے عوض ان کے لیے دردناک عذاب ہے. فی قلوبہم مرضن ان کے دلوں میں مرض ہے تھا, فزادہم اللہ مرضا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے مرض کو ان کی بیماری کو اور بڑھا دیا, زیادہ کر دیا. مرض جمع امراض, ولہم عذاب علیم اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. علمن تکلیف, علم تکلیف درد, اسی سے ولہم عذاب علیم اور ان کے لیے دردناک ہے, صفت کا صفت. بما کانو یکدبون جو وہ جھوٹ بولتے تھے, یکدبون اس سے پہلے بھی کذبہ کا لفظ آیا تھا, لیکن عدا اللہ بی آیاتنا یجحدون, لا یکذبونک, کذبت مختلف صیغوں کے ساتھ, کذبا تکذبون یکذبون کذبت کاذبون کاذبین یکذبون, مختلف صیغوں کے ساتھ کذب جھوٹ صدق کے مقابلے میں مختلف جگہوں پہ آیا قرآن حکیم میں, بار بار اس سے ہمارا آپ کا رشتہ بنے گا. فی قلوبہم مرض ان کے دلوں میں مرض ہے, فزادہم اللہ مرضا تو ان کو مرض کو اللہ پاک نے اور بڑھا دیا. ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے جو وہ جھوٹ بولتے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اور جب ان سے کہا جائے, قِيلَ اس سے پہلے بھی قالا آیا, یقولو آیا, یقولون آیا, قُل آیا, قُلُوا آیا, اسی سے قِيلَ جب کہا جائے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اور جب ان سے کہا جائے, وہ اور اِذَا جب, یہ سب وہ اِذَا یہ سارے آ چکے ہیں, لَهُمْ آ چکے ہیں ہمارے سامنے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اور جب ان سے کہا جاتا ہے, کہا جائے لَا تُفْسِدُوا کہ نہ کرو فساد, نہ فساد پھیلاؤ, لا نہیں, تُفْسِدُوا فساد پھیلاؤ, اسے پہلے یفسدون تفسدون مفسدین یہ سب الفاظ آئے ہیں, اسی فساد سے ہے, فسدہ سے ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اور جب ان سے کہا جائے لا تفسدوا فِي الْأَرْضِ زمین میں فساد نہ پھیلاؤ, لا تفسدوا نہ پھیلاؤ فساد, فِي الْأَرْضِ زمین میں, فِي الْأَرْضِ بھی بار بار آ چکا ہے. قَالُوا جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد نہ پھیلاؤ, قَالُوا تو انہوں نے کہا, کیا کہتے ہیں انہوں نے, کیا کیا ان سے کہا گیا کہ بھائی زمین میں فساد نہ پھیلاؤ. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ اور جب ان سے کہا جائے کہ زمین میں فساد نہ پھیلاؤ, قَالُوا تو وہ کہتے ہیں, کیا قَالُوا انہوں نے کہا, اِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ ہم تو بلا شبہ, اِنَّمَا بلا شبہ نَحْنُ ہم, اِنَّمَا بلا شبہ نَحْنُ ہم مسلحون اصلاح کرنے والے ہیں, ہم فساد پھیلانے والے نہیں, ہم اصلاح کرنے والے ہیں, ہم مفسد نہیں ہیں, مسلح ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ بھائی فساد زمین میں مت پھیلاؤ, مفسدین کا لفظ جس سے پہلے آیا تھا, یفسدون فی الارض المفسدین فی الارض, مختلف صیغوں کے ساتھ قرآن حکیم میں الفاظ کے ساتھ مختلف الفاظ اور صیغوں کے ساتھ آئے ہیں, افسدو فسدت مختلف صیغوں کے ساتھ. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اور جب ان سے کہا جائے لا تفسدوا فی الارض زمین میں فساد نہ پھیلاؤ, قالو تو کہا انما نحن مسلحون ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں, مسلح ہیں, اسی اس سے پہلے اسلحہ کا لفظ آیا تھا, اسی سے یہ مسلح کا لفظ, اسی سے اس کی جمع مسلحون ہے, یہ لفظ آ رہا ہے بار بار ہم سے نزدیک. الا انہم ہم المفسدون, الا انہم ہم المفسدون, الا انہم ہم المفسدون ولیکن لا یشعرون, لیکن لا یشعرون. الا ہوشیار خبردار آگاہ رہو, الا ہوشیار کے معنی میں خبردار, جب کسی کو متنبہ کرنا ہو متنبہ رہو تو کہتے ہیں الا عربی میں, الا خبردار متنبہ رہو ہوشیار رہو, الا متنبہ رہو خبردار رہو. انہم وہی لوگ بلا شبہ وہی لوگ, ہم المفسدون وہی لوگ فساد برپا کرنے والے ہیں, مفسد ہیں. الا انہم ہم المفسدون, دیکھیے وہاں پہ لا تفسدو تھا یہاں مفسدون آ گیا, لفظ کتنے قریب ہیں ایک دوسرے کے,
अगर गौर कर लें तो इंशाल्लाह समझना कितना आसान हो जाए। अला खबरदार इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदूना, वही फितना वही फसाद बर्पा करने वाले हैं। अला इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदूना, खबरदार होशियार वही हैं फसाद बर्पा करने वाले। वलाकिन लेकिन, और लेकिन लाकिन लेकिन लाकिन, ये बिल्कुल जो उर्दू में हम लोग लेकिन बोलते हैं उसी का फॉर्म है समझ लीजिए। वलाकिन उर्दू में लेकिन, वलाकिन लेकिन ला यशऊरून, वो नहीं समझते। ये इससे पहले भी यशऊरून इसी सेगे के साथ ला यशऊरून आया था, यहाँ भी ला यशऊरून मौजूद है। लेकिन वो नहीं समझते, लेकिन वो शऊर नहीं रखते, वही हैं असल में फसाद फैलाने वाले। कहा जाए कि भाई फसाद फैलाते हो, तो कहते नहीं हम तो वैज़ा कीला लहुम ला तुफ्सिदू, जब उनसे कहा जाता है फिल अर्ज़ी, ज़मीन में फसाद ना फैलाओ, तो क्या कहते हैं, हम तो भाई फसाद नहीं इस्लाह करने वाले हैं। कालू इन्नमा नहनु मुस्लिमून, हम तो मुस्लिह लोग हैं, रिफॉर्मर लोग हैं। अला इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदूना, खबरदार सच्चाई क्या है, अला इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदूना, सच यह है कि वही मुफ्सिद हैं, फसाद फैलाने वाले हैं। वलाकिन ला यशऊरून, लेकिन वो समझते नहीं हैं। वइज़ा कीला लहुम आमिनू, वइज़ा कीला लहुम आमिनू, वइज़ा कीला लहुम आमिनू कमा आमना नासु, कमा आमना नासु कालू अनुमिनु, कमा आमनस सुफहाउ, अला इन्नहुम हुमु सुफहाउ, अला इन्नहुम हुमु सुफहाउ वलाकिन ला यालमून। वइज़ा कीला लहुम, वइज़ा कीला लहुम आमिनू, इससे पहले भी आ चुका है बहुत सारी जगहों पे आमनू, यहाँ पे आमिनू है, हुक्म दिया जा रहा है। वइज़ा कीला लहुम आमिनू, और जब उनसे कहा जाता है आमिनू, ईमान ले आओ। वइज़ा कीला लहुम आमिनू, और जब उनसे कहा जाए कि ईमान ले आओ, कमा जैसा कि, इससे पहले भी कौ का लफ्ज़ आ चुका है, कल फराशिल मफसूस, कल अहनिल मनफूश, कमा आमनू जैसे, कमा जैसे के आमन अन्नासु, लोगों ने ईमान लाया है, ऐसे ही ईमान ले आओ जैसे लोगों ने ईमान कबूल किया है। वइज़ा कीला लहुम, और जब उनसे कहा जाए कि आमिनू ईमान ले आओ, कमा जैसे आमना ईमान लाया अन्नासु लोगों ने, जैसे लोगों ने ईमान लाया, कालू तो वो कहते हैं, क्या कहेंगे, उन्होंने कहा ला नुमिनू, उन्होंने क्या कहा, कालू उन्होंने कहा अनुमिनू, क्या अ क्या नुमिनू, हम ईमान ले आए, आमना यूमिनो नुमिनो हम ईमान ले आए, कमा जैसा के आमना सुफहाओ जैसा के बेवकूफ़ों ने ईमान लाया, हम भी वैसे ईमान ले आए जैसे बेवकूफ़ों ने, सफ़ीहुन की जमा सुफहाओ, सफ़ीहुन बेवकूफ़ बेअक्ल कम अक्ल जमा सुफहा, कालू उन्होंने कहा अनुमिनो क्या नुमिनो हम ईमान ले आए, कमा जैसे के आमना सुफहाओ बेवकूफ़ों ने ईमान कबूल किया, हम वैसे ही ईमान ले आए जैसे बेवकूफ़ों ने ईमान लाया है, सफ़ीहुन जमा सुफहाओ बेवकूफ़ लोग। अला इन्नहुम हुमुस सुफहाओ, अला होशियार खबरदार, यहाँ भी था यहाँ भी था, इन्नहुम हुमुस सुफहाओ, इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदून, यहाँ इन्नहुम हुमुस सुफहाओ, बिला शुबा वही बेवकूफ़ हैं, ये जो कह रहे हैं ईमान वालों को कि जब कमा आमनन आमन सुफहाओ जैसे बेवकूफ़ों ने ईमान लाया, तो ईमान लाने वाले बेवकूफ़ नहीं हैं, अला इन्नहुम हुमुस सुफहाओ, बल्कि ये जो बोल रहे हैं ईमान वालों को बेवकूफ़, अला खबरदार रहो, इन्नहुम बिला शुबा वो हुमुस सुफहाओ वही बेवकूफ़ हैं, अला इन्नहुम हुमुस सुफहाओ असल में वही बेवकूफ़ हैं, वलाकिन लेकिन ला यालमून, यदि वलाकिन फिर यहाँ पे वलाकिन आ गया, ला यालमून लेकिन नहीं जानते, ये इल्म का सिगा ला तालमून यालमून आलमो तालमून ये सब आ चुका है, वला यालमून लेकिन वो नहीं जानते। वइज़ा कीला लहुम, जब उनसे कहा जाए, वइज़ा और जब कीला कहा जाए, लहुम कहा जाता है लहुम उनसे, आमिनू ईमान लाओ, कमा जैसे आमना नासु लोगों ने ईमान लाया, कालू उन्होंने कहा अनुमिनू क्या हम ईमान लाए, कमा जैसा कि आमना सुफाओ बेवकूफ़ों ने ईमान लाया, अला खबरदार इन्नहुम बिला शुबा वो हुमु सुफाओ वही बेवकूफ़ हैं, बिला शुबा वही हैं बेवकूफ़, वलाकिन लेकिन ला यालमून लेकिन नहीं जानते, अला इन्नहुम हुमु सुफाओ खबरदार के वही बेवकूफ़ हैं, वलाकिन ला यालमून लेकिन वो नहीं जानते। तो ये जो
अल्फाज पे गौर कीजिए, अला यहाँ भी आया था, अला फिर यहाँ आ गया। इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदून, इन्नहुम हुमुस सुफहाउ, व इज़ा क़ील लहुम, व इज़ा क़ील लहुम, मुख्तलिफ तरीक़े से अल्फाज बार बार आ रहे हैं। वलाकिन ला यालमून, वलाकिन ला यशऊरून, जो यशऊरून का माना है वही लगभग यालमून का माना है। एक इल्म से बना है, एक शेर से बना है। शारा शा ऐन शीन ऐन रा। गौर जब करेंगे अल्लाह तबारक व तआला के कलाम पे, तो अल्लाह तबारक व तआला का कलाम हमसे बहुत करीब है। वलाकिल्ला यालमून, लेकिन वो नहीं जानते। एक और आयत पे गौर करते हैं। अल्लाह फरमाता है वइदा लकुल लदीना आमनू कालू आमन्ना, वइदा लकुल लदीना आमनू, वइदा लकुल लदीना आमनू कालू आमन्ना। व ईदा मारूफ है हमारे लिए, और जब लकु मिलें अल्लदीना उनसे, आमनु जो ईमान वाले, व ईदा लकुल्लदीना आमनु जब वो ईमान वालों से मिलें, कालू तो कहें क्या, आमन्ना, जब ईमान वालों से मिलते हैं कालू कहते हैं आमन्ना, हम भी ईमान ले आए, हम भी ईमान वाले। व ईदा लका का सिर्फ लफ्ज़ ये लकु, ये जो लफ्ज़ है ये हमारे लिए नया है, लिका इसी से बोलते हैं, लिका साबित नहीं है यानी मुलाकात नहीं हुई, इसी से मुलाकात है। ये लफ्ज़ मुख्तलिफ जगहों पे कुरान करीम में आएगा कई सिगों के साथ। वइदा लकुल लदीना आमनू जब वो ईमान वालों से मिलें, मुलाकात करें, कालू तो कहें आमन्ना, हमने भी ईमान लाया हुआ है, हम भी आप ही की तरह मुसलमान हैं, ईमान वाले हैं। वइदा लकुल लदीना आमनू जब वो ईमान वालों से मिलें, कालू कहें आमन्ना, हमने भी ईमान लाया हुआ है। ये देखिए सारे अल्फाज हमारे लिए नए बिल्कुल भी नहीं है। वइदा लकुल लदीना, और जब लकू मिलें अल्लदीना आमनू उनसे जो ईमान वाले हैं, कालू तो कहा आमन्ना, हम भी ईमान वाले हैं। जब वो ईमान वालों से मिलते हैं तो कहते हैं कि हम भी ईमान वाले हैं। वइदा खलऊ इला शयातीनिहिम, वइदा और जब खलऊ इला शयातीनिहिम, वइज़ा खलौ इला शयातीनिहिम कालू इन्ना माकुम, कालू इन्ना माकुम इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन। वइज़ा और जब खलौ इला शयातीनिहिम अपने शैतानों की तरफ, शैतानुन जमा शयातीन सब मारूफ है हमारे लिए, शैतान की जमा शयातीन शैतान को कहते हैं। इला शयातीनिहिम और जब वो अपने शैतानों की तरफ जाते हैं, तन्हाई में अकेले में जब उनसे मिलते हैं, खला यखलू मतलब अकेले में मिलना, उसी से खला है नहीं कि जो जगह जहाँ पे और लोग ना हो, जाकर के जब अपने शैतानों से मिलते हैं, उनके पास जाते हैं, ईमान वालों के पास आया तो कहा ईमान वाले हैं। वइज़ा खलौ इला शयातीनिहिम और जब अपने शैतानों से अकेले में मिले, जाकर के फिर उन काफिरों से मिले, शैतानों से जाकर के मुलाकात की, मिले कालू तो कहा, फिर देखिए कालू यहाँ भी था, कालू यहाँ भी, ऐसे पहले क़ीला कुलू सब अल्फाज आ चुके हैं। आम इन्ना बिला शुबा हम, इन्ना बिला शुबा हम मुअकुम तुम्हारे साथ है, मुअका लफ्ज़ इससे पहले आ चुका है, कुम ज़ाहिर मारूफ है हमारे लिए, इन नमा आ चुका है बिला शुबा, नहनु हम लोग मुस्तहज़िऊन इस्तेहज़ा कर रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं। वइज़ा खलौ इला शयातीनिहिम और जब वो अपने शैतानों के पास जाते हैं, उनसे मिलते हैं, उनसे अकेले में गुफ्तगू करते हैं, वइज़ा खलौ और जब वो अपने शैतानों के पास जाते हैं, खला इला जाते हैं, उनसे मिलते हैं, कालू तो कहते हैं इन्ना माकुम बिला शुबा हम आपके साथ हैं, इन्नमा बिला शुबा नहनु हम लोग मुस्तहज़िऊन इस्तेहज़ा कर रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं, उनको बेवकूफ़ बना रहे हैं। इस्तेहज़ा इस्तहज़ा यस्तहज़ू अल्लाहु यस्तहज़िऊ बिहिम, कुरान हकीम में और भी इसी के फ़ौरन बाद आया है, और भी कई जगहों पे मुस्तहज़िऊन यस्तहज़िऊ इस्तेहज़ा के अल्फाज कुरान हकीम में बार बार आए हैं। आप जब गौर करेंगे तो ये लफ्ज़ आपको बार बार मिलेगा, ऐसा नहीं है कि अल्फाज नहीं आएंगे। वइदा लकुल लदीना आमनू और जब वो मिलते हैं, मुलाकात करते हैं ईमान वालों से, कालू तो कहते हैं आमन्ना, हम ईमान लाए। वइदा लकुल लदीना आमनू कालू आमन्ना, ईमान वालों से मिले तो कहा ईमान ले आए, हम भी मोमिन हैं, ईमान वाले हैं। वइदा और जब खलौ इला शयातीनिहिम अपने शैतानों से मिले,
काफिरों से जाकर के मुलाकात की, उनके नज़दीक हुए, कालू तो कहा इन्ना माकुम, हम तुम्हारे साथ हैं, इन्नमा नहनु बिलाशुबा हम मुस्तहज़िऊन मजाक उड़ा रहे हैं, इस्तेहज़ा कर रहे हैं। अल्लाह फरमाता है जस्ट उसके बाद अल्लाहु यस्तहज़िऊ बिहिम, अल्लाहु उसी यस्तहज़िऊन मुस्तहज़िऊन से अब एक सेगा और आ रहा है यस्तहज़िऊ बिहिम, यस्तहज़िऊ बिहिम, अल्लाहु यस्तहज़िऊ बिहिम, अल्लाह पाक उनसे मजाक कर रहा है, अल्लाह उनको बेवकूफ बना रहा है। ये कह ये सोच रहे हैं कि हम अल्लाह तबारक व तआला का इस्तेहज़ा कर रहे हैं, ठट्टा कर रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं। हकीकत ये है कि अल्लाह पाक उनका मजाक उड़ा रहा है, उनको ये तौफीक नहीं मिल पा रही है, वो बेवकूफ़ समझ रहे हैं कि वो अल्लाह तबारक व तआला का मजाक उड़ाएंगे, अल्लाह तबारक व तआला उनको उनकी हकीकत बता रहा है। अल्लाह यस्तहज़िऊ बिहिम, यही मजाक उड़ाना, इस्तहज़ा यस्तहज़िऊ, यस्तहज़िऊ बिहिम व यमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम, व यमुद्दुहुम मद्द यमुद्दु माने दराज करना, फैलाना, बढ़ावा देना, वह यमुद्दुहुम और उनको बढ़ावा दे रहा, मद्द यमुद्दु यमुद्दुहुम और अल्लाह उन्हें बढ़ावा दे रहा है, फी तुग़यानिहिम उनके उनकी सरकशी में, तुग़यान सरकशी, तुग़यान सरकशी, उनकी सरकशी में अल्लाह तबारक व ताला उनको बढ़ावा दे रहा है कि वो अपनी सरकशी में और बढ़ते चले जाएं, या महून और भटकते रहें, या महून भटकते रहें, फी तु यमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम, या महून एक लफ्ज़ मिल रहा है हम लोगों को, या महून के अपने अमहून अमहून, या महून तामहून मुख्तलिफ़ जगहों पर यह सेगा बार बार आया है कुरान में, भटकते रहें, है ना, मंजिल को ना पा सके, बिल्कुल जहाँ तहाँ जैसे तैसे पड़े रहें, या महून। वैज़ा लकुल्लदीना आमनु, और जब ईमान वालों से मिलते हैं, कालू आमन्ना तो कहते हैं ईमान ले आए, वैज़ा और जब लकू मिलें, अल्लदीना आमनु ईमान वालों से, कालू कहा आमन्ना हमने भी ईमान लाया, वैज़ा और जब खलव इला शयातिनीम अपने शैतानों से मिले, कालू कहा इन्ना माकुम बिलाशुबा हम तुम्हारे साथ हैं, इन्नमा बिलाशुबा हम नहनु हम मुस्तहज़िऊन मजाक उड़ाने वाले हैं, उनको तो बेवकूफ़ बना रहे हैं, ईमान थोड़ी लाया है, अल्लाहु यस्तहज़िऊ बिहिम, अल्लाहु यस्तहज़िऊ बिहिम, अल्लाह उनसे मजाक कर रहा है, अल्लाह उनका इस्तेहज़ा कर रहा है, वह यमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम और अल्लाह तबारक व तआला उनको बढ़ावा दे रहा है उनकी सरकशी में, या महून के भटकते रहें, पड़े रहें उसी में, पीले पड़े रहें, उनको हकीकत की मार्फत न हो पाए, अल्लाह तबारक व तआला ने उनको डाला हुआ है, और फाइनली आखिरकार वो अपने इस बुरे करतूतों की सज़ा भी पाएंगे। तो समझने वाली बात यह है कि जो अल्फाज कुरान हकीम में हमारे सामने आ रहे हैं, मानूस अल्फाज हैं, हमारे और आपके सामने आने वाले ज़्यादातर ये अल्फाज हमसे करीब हैं, हमारी ज़िंदगी का हिस्सा हैं। एक मरतबा फिर अगर इन आयात पे गौर करें, फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन, उनके दिलों में मरद है, फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरदा, तो अल्लाह तबारक व ताला ने उनके मरज़ को और बढ़ा दिया, वलहुम अज़ाबुन अलीमुन, और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है, बीमा कानू यकरिबुन, वो जो झूठ बोला करते थे उसके अवज़ उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। वईदा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़, जब उनसे कहा जाए कि ज़मीन में फसाद मत फैलाओ, क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून, हम तो इस्लाह करने वाले हैं, मुस्लिह हैं, अला इन्नहुम हुमुल मुफ़सिदून, सच्ची बात यह, होशियार खबरदार, वही फसाद फैलाने वाले हैं, वलाकिन ला यशऊरून, लेकिन वो समझ नहीं रहे। वईदा क़ील लहुम आमिनू, और जब उनसे कहा जाता है ईमान ले आओ, कमा आमनन्नासु आमिनू कमा आमनन्नासु, वैसे ही ईमान ले आओ जैसे लोगों ने ईमान लाया है, कालू तो उन्होंने कहा अनो मेनो, क्या हम ऐसे ईमान ले आए, कमा अमन सुफाओ, जैसे बेवकूफ़ों ने ईमान लाया है, अला खबरदार इन्नहुम हुम सुफहाओ, यही असल में बेवकूफ़ हैं, अला इन्नहुम हुम सुफहाओ, अला असल में हकीकी मानों में यही बेवकूफ़ हैं, वलाकिन ला यालमून, लेकिन वो जान नहीं रहे, नहीं समझ रहे, यशऊरून नहीं समझ रहे, यालमून नहीं जा रहे। वइज़ा लकुल्लज़ीना आमनू, और जब ईमान वालों से मिलते हैं, कालू कहा आमन्ना के हम भी ईमान, ईमान वालों से मिले तो कहा हम भी ईमान ले आए। वइज़ा खलौ इला शयातीनिहिम, और जब अपने शैतानों से मिलते हैं, कालू कहा इन्ना मअकुम इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन, हम तो आपके साथ हैं, आप लोगों के बेईमानों के साथ हैं, शैतानों के साथ हैं, इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन, हम तो मजाक उड़ा रहे हैं, अल्लाहु यस्तहज़िऊ बिहिम, अल्लाह तबारक व ताला उनका मजाक उड़ा रहा है, और यमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम यामहून, और उनको उनकी सरकशी में
बढ़ावा दे रहा है कि वो भटकते रहें। कुरान हकीम पे अगर इस तरह से गौर करें तो माना व मफहूम से करीब होना बहुत आसान है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें कुरान करीम को समझ कर पढ़ने की तौफीक दे। अक़ुलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहू इन्नहू हुवल ग़फूरुर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।